ध्वनि के संबंध में एक आपको गतिविधि करके बताते हैं। देखिए, ध्वनि मतलब क्या होता है? आवाज़। हम अपने आसपास कई प्रकार के आवाज़ सुनते हैं कि नहीं सुनते? क्या क्या सुनते हैं? हाँ, कई प्रकार की हमको ध्वनि आवाज़ सुनाई पड़ती है। अब ये देखिए, हम ना घंटे की आवाज़ से आपको कुछ बताने का प्रयास कर रहे हैं। दीपाली, घंटे को बजाओ बेटा, फिर टच करेगी। कैसा लग रहा है बेटा? झनझना रहा है? हाँ, एक बार और करके बताओ। देखिए, जब दीपाली ने घंटे को बजाया तो उसमें से ध्वनि का जो कंपन उत्पन्न हुआ वही उसको झनझनाहट के रूप में महसूस हुआ, बिंदिया को, है ना? फिर से बजा बेटा दीपाली एक बार। ये देखिए, झनझना रहा है, तो झनझनाहट को हम क्या बोलेंगे? ध्वनि का कंपन।